जैसे आप लोग आशा करता हूँ ठीक होंगे। मैं सुभाष प्रसाद हाईटेक के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। तो आइए हम आज जानेंगे जो मोबाइल फ़ोन जो खोला जाता है, बहुत सारे तरीके होते हैं खोलने का, लेकिन हम सेपरेटेड मशीन के द्वारा आपको इस फ़ोन को खोलने का तरीका बताएंगे, किस तरीके से सेपरेटेड मशीन के द्वारा फ़ोन को सेफली आप आराम से खोल सकते हैं। तो ये हमारे पास मशीन है, सेपरेटेड मशीन। इसमें ये जो आप देख रहे हैं ये एलिमेंट होता है, ठीक है। और यहाँ से आप हीटिंग को मैनेज कर सकते हैं और यहाँ से कंप्रेसर को, ठीक है। तो सबसे पहले एलिमेंट जब तक गर्म नहीं होगा तब तक आप किसी फ़ोन को नहीं खोल सकते हैं। बिल्कुल कुछ भी नहीं करना है आपको। इस तरीके से सबसे पहले इसका पैड रखना है आपको। उसके बाद बैक साइड से खुलेगा फ़ोन। जब तक बैक साइड खुलेगा नहीं तब तक इसका मदरबोर्ड बाहर नहीं आएगा। अब इस फ़ोन को हमने सेपरेटर मशीन के द्वारा गर्म किया और गर्म करने के बाद ये बैक पैनल पूरा क्या होता है, हीट हो जाता है। और हीट करने के बाद जब आप कोई भी हार्ड कार्ड लेना या फिर ब्लेड लेना सर्जिकल, लेकिन आप हार्ड कार्ड लेंगे तो बेस्ट रहेगा। अब सबसे पहले हम इसको किस तरीके से ओपन करते हैं ये मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए थोड़ा सा आपको बीच में यहाँ पे गैप दिख रहा होगा। उस कंडीशन में हम क्या करेंगे, क्या इस टाइप से हम इसको हल्के हाथ से आप इस तरीके से हल्का सा अंदर कर, ज़्यादा अंदर भी नहीं करना है आपको, बिल्कुल इस टाइप से आप चारों तरफ से। लेकिन जब तक आप सेपरेटर मशीन पर रखेंगे नहीं, गर्म नहीं होगा, पीछे का बैक पैनल हीट नहीं होगा, तब तक आप इसको ओपन नहीं कर सकते, क्योंकि ये चिपका होता है। और बिल्कुल सेफली आप आराम से इसको खोल सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से किसी भी बैक पैनल को खोल करके आप बैटरी को चेंज कर सकते हैं, मदरबोर्ड को बाहर निकाल सकते हैं। क्योंकि ये जो मदरबोर्ड है इसको कैसे निकालना है ये सारी चीज़ें आपको हम दिखाएंगे। आपको इस तरीके से आप आराम से फ़ोन को खोल सकते हैं। जितने भी इसमें स्क्रू लगा हुआ है उसको ओपन करेंगे हम। ओपन करने के लिए इस तरीके से आप लगाएंगे और बिल्कुल हल्के हाथ से इस तरह से घुमाते रहेंगे आप। अब एक पेज यहाँ का खोल दिया हमने, सेकेंड पेज आप यहाँ का खोलेंगे। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन में पेज को खोलना है ताकि हमारा बोर्ड डैमेज ना हो। बहुत लोग क्या करते हैं, एक तरफ से पेज को सारे खोलते रहते हैं, इससे क्या होता है बोर्ड डैमेज होने का डर रहता है। बोर्ड वगैरह अगर डैमेज हो, ठीक है दोस्त। अब हम इसके सारे स्क्रू को ओपन कर चुके हैं और ओपन करने के बाद ये जो इसको आप स्क्रैप देख रहे हैं इसको बिल्कुल आराम से बाहर निकालेंगे। अब ये आपका मदरबोर्ड है। कैमरा चेंज करना है तो आप यहाँ से कैमरा चेंज कर सकते हैं। कोई भी कैमरा चेंज करना हो, चाहे फ्रंट का चेंज करना हो या बैक का चेंज करना हो, आप आराम से इसको निकाल करके मार्केट से लगा सकते हैं। ये हमारा बैटरी कनेक्टर है। बैटरी अगर ख़राब होता है तो बैटरी चेंज करने के मार्केट में हज़ार रुपये लेते हैं। तो ये आपका नेटवर्क का वायर हो गया, ये आपका डिस्प्ले का पत्ता और सपोर्ट का पत्ता हो गया, यहाँ पर रिंगर का पत्ता लगा हुआ है। और हम अगर आपको भी मोबाइल और लैपटॉप रिगार्डिंग कोई भी इन्फॉर्मेशन लेना हो तो हमारे दिए गए नंबर पर ज़रूर कॉल करें। और एक डेमो सेशन होता है तो डेमो सेशन जरूर लें, क्योंकि डेमो सेशन का कोई चार्जेज वगैरह नहीं लिया जाता है। और डेमो सेशन लेने के बाद अपना कोर्स ज्वाइन करें